स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पे। हम पढ़ रहे हैं प्रोनाउंसिएशन चैप्टर, जिसमें पिछले वीडियो में हमने साउंड्स ऑफ ई के बारे में जाना था। अब इस वीडियो में हम जानेंगे साउंड्स ऑफ आई, यानी आई की ध्वनि। तो अपनी पेन और बुक साथ ले लीजिए, हमेशा की तरह नोट्स बनाइए और साथ में प्रैक्टिस करिए। चलिए शुरू करते हैं। हमारे 5 वावल्स ए, ई, आई, ओ, यू, जिसमें से हमने ए और ई के बारे में जान लिया था। इस वीडियो में हम आई के बारे में बात करेंगे। अगर आपने अब तक ए और ई वाली वीडियो नहीं देखी है तो उसकी प्लेलिस्ट के लिंक मैं ऊपर आई बटन में डाल दूंगा, वो आप वहां से देखकर फिर इस वाली वीडियो को देखना। तो आइए अब हम जानते हैं साउंड्स ऑफ आई के बारे में, यानी आई की ध्वनि। देखिए, जो पहला साउंड ऑफ आई है जिसमें हम छोटी ई का प्रोनाउंसिएशन करते हैं, यानी ई। तो चलिए कुछ प्रैक्टिस वर्ड्स देखते हैं जिससे हम इसे और बेहतर समझ पाए। तो आपके सामने ये 2 लेटर वर्ड्स है जिसमें आई का प्रोनाउंसिएशन होगा ई, छोटी ई का। इफ, इट, इन, इज। तो ये है कुछ 3 लेटर वर्ड्स जिसमें आई का प्रोनाउंसिएशन होगा ई, छोटी ई का। किड, बिग, लिप, हिट। अब इस वाली स्लाइड को देखना, इसमें आई के बाद 2 कॉन्सोनेंट्स आएंगे और वो हमें ई का साउंड देंगे, छोटी ई का। इल, हिल, किल, मिरर, इरिटेट। अब कुछ ऐसे वर्ड्स जिसकी एंडिंग ING से होगी और वो हमें ई का साउंड देंगे। गोइंग, कैरिंग, डूइंग, प्लेइंग, अमेजिंग। अब आई वाले कुछ ऐसे एक्सेप्शन वर्ड्स जो हमें छोटी ई का साउंड देंगे, यानी ई। लिस्ट, बिल्ड, शिप, सिंक, लिफ्ट। अब देखिए, जो दूसरा साउंड ऑफ आई है इसमें हम बड़ी ई का उपयोग करेंगे, यानी ई। तो इसमें जो ई की थोड़ी गहराई है वो हमें सुनाई पड़ती है। आप वर्ड्स को ध्यान से समझना और उसको सुनना और उसको फिर प्रैक्टिस करते रहना, ताकि आपको ये जो साउंड वाला चैप्टर है वो बहुत अच्छे से समझ आ जाए। ठीक है, तो आइए कुछ प्रैक्टिस वर्ड्स देखते हैं। देखिए, पहली स्लाइड में आई और ई साथ आएंगे और हमें ई यानी बड़ी ई का साउंड देंगे। पीस, नीस, बिलीफ, बिलीव, अचीव। अब इस वाली स्लाइड में उसका बिल्कुल उल्टा, यानी ई और आई वाले वर्ड्स जो हमें ई का साउंड देंगे, बड़ी ई का। रिसीव, रिसीट, सीलिंग, प्रोटीन, लीजर। अब जैसे हमने आई के 2 साउंड्स पढ़े, जिसमें पहला छोटी ई का ई था और दूसरा बड़ी ई का ई था, वैसे ही ये तीसरा साउंड है जिसमें हम आई को प्रोनाउंस करेंगे आई। ओके, आइए कुछ प्रैक्टिस वर्ड्स की ओर नजर डालते हैं। तो ये रहे कुछ प्रैक्टिस वर्ड्स जिसमें आई का प्रोनाउंसिएशन होगा आई। हाई, हायर, रिटायर, अटायर, डिजायर, एक्सपायर। अब ये जो चौथा साउंड है जिसमें आई को बिल्कुल उसी तरह प्रोनाउंस किया जाएगा जैसे इसका पिक्चर साउंड होता है। इसका हम अल्फाबेट साउंड कैसे कहते हैं? आई। तो ये इसका प्रोनाउंसिएशन भी वैसे ही होगा, आई। ओके, तो आइए कुछ प्रैक्टिस वर्ड्स की ओर नजर डालते हैं। तो ये रहे कुछ प्रैक्टिस वर्ड्स जिसमें आई का प्रोनाउंसिएशन बिल्कुल उसके लेटर के साउंड की तरह होगा, यानी आई। नाइस, टाइम, बाइक, फाइन, प्राइस, बाइसिकल, अराइव। ओके, तो आइए आगे बढ़ते हैं। तो आई का 5वां साउंड है श्वा साउंड, यानी लेजी साउंड। यानी इसका साउंड कैसे प्रोनाउंस होगा? अ। देखिए,
इन शब्दों में जहां पर आई आएगा वहां पे हमें बिल्कुल जोर नहीं देना, यानी स्ट्रेस नहीं देना, तो वही होता है श्वा साउंड। ओके, आइए कुछ प्रैक्टिस वर्ड्स देखते हैं। तो दोस्तों, इन शब्दों को थोड़ा ध्यान से सुनना और समझना, क्योंकि ये कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जिसमें बहुत ही कॉमन प्रोनाउंसिएशन मिस्टेक्स होती है। ओके, तो इन शब्दों को आप अगर ध्यान से सुनोगे तो आप सही तरीके से इन शब्दों को प्रोनाउंस कर पाओगे। पहले हम देखेंगे कुछ ऐसे अनस्ट्रेस्ड आई वाले वर्ड्स जिसमें हमें अ का साउंड मिलेगा। ओके, जहां भी आई आएगा वहां पे हमें अ का साउंड लगाना है और उस पर बिल्कुल जोर नहीं देना। ठीक है, तो आइए वर्ड सुनते हैं। पहला वर्ड है अप्रैल। देखिए, काफी लोग इसे अप्रैल बोलते हैं, प्रिल। ठीक है, ये अ का साउंड देगा हमें, जहां भी आई है वहां पे हमें अ लगाना है बस। अप्रैल, अप्रैल। अगला वर्ड है फैमिली। काफी लोग इसे फैमिली प्रोनाउंस करते हैं। आई है, इसका मतलब वो मी नहीं होगा, वो म रहेगा, फैमिली। अगला वर्ड है फेस्टिवल। जहां पे आई है वहां पे अ लगाना है, फेस्टिवल, फेस्टिवल। ओके, अगला वर्ड है एनिमल। इसे काफी लोग एनिमल प्रोनाउंस करते हैं, जो गलत है। ओके, जहां पर आई है वहां पे हमें अ का उपयोग करना है, एनिमल। अगला वर्ड है एक्सीडेंट। इसमें भी आई की जगह मैंने काफी लोगों को यूज करते हुए देखा है एक्सीडेंट, और एक्सीडेंट गलत प्रोनाउंसिएशन होता है। ठीक है, इसका सही प्रोनाउंसिएशन है एक्सीडेंट, एक्सीडेंट। ओके, अगला वर्ड है कॉन्फर्मेशन। यहां पर आई दो जगह आ रहा है, लेकिन वो दोनों जगह हमें अ का साउंड देगा। वो कैसे, आइए हम देखते हैं अगली स्लाइड पर। तो ये देखिए कॉन्फर्मेशन वर्ड। पहली बार आई और आर साथ आ रहे हैं जो हमें अ का साउंड देंगे, और दूसरी बार आई ओ एन साथ आ रहे हैं जो हमें अन का साउंड देंगे। ओके, तो ये वर्ड का प्रोनाउंसिएशन होगा कॉन्फर्मेशन, कॉन्फर्मेशन। ओके, तो ये थे अनस्ट्रेस्ड वर्ड्स जिसमें आई हमें अ का साउंड देता है। ओके, आइए आगे बढ़ते हैं। तो अब कुछ ऐसे वर्ड्स जो आई ओ एन से एंड होते हैं और हमें अ का साउंड देते हैं। पहला वर्ड है क्वेश्चन या क्वेश्चन। आप इसे जैसे प्रोनाउंस करना चाहो कर सकते हो, दोनों तरीके सही है। अगला वर्ड है कॉशन, इमोशन, कंफ्यूजन, अटेंशन, रीजन, रिलीजन, एक्शन, ऑप्शन, कुशन। ओके, तो आगे बढ़ते हैं। अब कुछ ऐसे वर्ड्स जो ए आई एन से एंड होंगे और हमें अ का साउंड देंगे। सर्टन, कैप्टन, कर्टन, फाउंटेन। अब ये वर्ड्स आई टी वाई से एंड होंगे, लेकिन आप इस स्लाइड को ध्यान से देखना, आई टी वाई अगर आता है तो ईटी नहीं होता, वो अटी होगा। ओके, जहां एंड में आई टी वाई आएगा उसे हम ईटी प्रोनाउंस नहीं करेंगे, उसे हम अटी प्रोनाउंस करेंगे। ओके, तो आइए वर्ड्स को देखते हैं। तो ये रहे वो वर्ड्स। पहला वर्ड है अबिलिटी। आप ध्यान से देखिए मैं कैसे प्रोनाउंस कर रहा हूं इसे, अबिलिटी, अबिलिटी, अबिलिटी। चैरिटी,
मैं इसे चैरिटी प्रोनाउंस नहीं कर रहा, मैं इसे चैरिटी। ओके। फैसिलिटी, काफी लोग इसे फैसिलिटी प्रोनाउंस करते हैं, वो गलत है। इसका सही प्रोनाउंसिएशन है फैसिलिटी। क्वालिटी, काफी लोग इसे क्वालिटी प्रोनाउंस करते हैं, लेकिन ये इटी नहीं, ये अटी से प्रोनाउंस होगा। क्वालिटी। रियलिटी, काफी लोग इसे रियलिटी कहते हैं, रियलिटी, लेकिन वो इटी नहीं, अटी होगा, रियलिटी। ओके। तो अब आपको ये समझ आया साउंड का कितना ज्यादा इंपॉर्टेंस होता है एक वर्ड के प्रोनाउंसिएशन में। ओके, आइए आगे बढ़ते हैं। तो ऐसे ही कुछ वर्ड्स जो IBLE से एंड होते हैं, लेकिन इसका सही प्रोनाउंसिएशन इबल नहीं है, इसका सही प्रोनाउंसिएशन है अबल। ओके, तो आइए वर्ड्स देखते हैं। अब इन वर्ड्स को ध्यान से सुनना। पॉसिबल, ये पॉसिबल नहीं होगा, ये पॉसिबल। ओके। अगला वर्ड है सेंसिबल, सेंसिबल नहीं, सेंसिबल। टेरेबल, ऑडिबल, एडिबल। ओके, तो ये इबल से एंड नहीं होगा, ये अबल वाला साउंड से एंड होगा। ओके। अब कुछ ऐसे वर्ड्स जो IL से एंड होंगे और इसका सही प्रोनाउंसिएशन अल होगा, इल नहीं। ओके, आइए वर्ड्स देखते हैं। सिविल, डेविल, लेंटिल, पेंसिल। ये काफी कॉमन वर्ड है, आपने काफी लोगों को इसे पेंसिल कहते हुए सुना होगा। इसे पेंसिल कहते हैं, पेंसिल। प्यूपल, प्यूपल यानी छात्र, शिष्य या स्टूडेंट। तो इन सारे वर्ड्स के मीनिंग्स भी आप अपनी बुक में नोट करके रखें और इसको अपनी रियल लाइफ में प्रैक्टिस करते रहे। इससे क्या होगा, इससे आपकी वोकैबुलरी एक्सपांड होती जाएगी। हर दिन जब आपको नए नए शब्दों के बारे में पता लगना शुरू होगा, ऐसे ही जब आप उसको प्रैक्टिस करते रहोगे, अपनी लाइफ में अप्लाई करते रहोगे और किसी के साथ भी कम्युनिकेट करते वक्त वो वर्ड्स का उपयोग करोगे, इसी से आपकी इंग्लिश इंप्रूव होती जाएगी। ओके, आइए आगे बढ़ते हैं। अब आई के श्वा साउंड यानी अ वाले साउंड का एक ऐसा बोनस वर्ड मैं आपको बताने वाला हूं जिसका उच्चारण यानी प्रोनाउंसिएशन काफी लोग गलत करते हैं। तो वो वर्ड है टॉर्टॉइस। नहीं, ये गलत उच्चारण है, इसका सही प्रोनाउंसिएशन टॉर्टॉइस नहीं होता। आइए जानते हैं क्यों। तो देखिए, इस वर्ड में जब ओ और आई साथ आते हैं वो हमें ओई का साउंड नहीं देते, वो हमें अ का साउंड देते हैं। तो इसका सही प्रोनाउंसिएशन क्या होगा, आइए जानते हैं। इस वर्ड का सही प्रोनाउंसिएशन है टोर्टिस, टोर्टिस। ओके, टोर्टॉइज नहीं, टोर्टिस। जहां पे हम ओए का साउंड यूज करते हैं टोर्टॉइज, वहां पे हम अ का साउंड यूज करेंगे टोर्टस। ओके। छठे साउंड में आई और आर जब साथ आएंगे तो वो हमें दो साउंड का कॉम्बिनेशन बना के एक साउंड देंगे। इसे हम इंग्लिश लैंग्वेज में डिप्थोंग कहते हैं। अ, र, ये र का साउंड है। ओके, तो आइए कुछ प्रैक्टिस वर्ड्स देखते हैं। तो ये रहे वो प्रैक्टिस वर्ड्स जिसमें हमें आई और आर साथ आकर का साउंड देंगे। बर्ड, थर्ड, डर्ट, स्टर, फर्स्ट, फ्लर्ट, स्कर्ट, सर्कल, confirm, circus,
तो सातवां साउंड भी एक डिप्थोंग है। इसमें जब आई ओ एन साथ आते हैं तो ये हमें य का साउंड देता है। इसमें य और अ का कॉम्बिनेशन होता है। ओके, तो आइए प्रैक्टिस वर्ड्स देखते हैं। तो कुछ ऐसे वर्ड्स जो आई ओ एन से एंड होंगे और हमें य का साउंड देंगे। इसमें य और अ का साउंड का कॉम्बिनेशन होगा। ओके, तो ये रहे कुछ वर्ड्स: मिलियन, बिलियन, पिलियन, ओपिनियन। तो अब आई का आठवां साउंड भी एक डिप्थोंग है। इसमें ए आई या फिर ई आई या फिर ई आई जी एच जब साथ आएंगे तो वो हमें ए का साउंड देंगे। इसमें ए और ई का कॉम्बिनेशन होगा और वो बनेगा ए। ओके, तो आइए प्रैक्टिस वर्ड्स देखते हैं। तो पहले कुछ ऐसे वर्ड्स जिसमें ए और आई साथ आएंगे और हमें ए का साउंड देंगे: मेन, पेन, रेन, स्पेन, प्लेन, फेंट, फेथ, ईमेल, कंटेन, अवेलेबल। तो अब कुछ ऐसे वर्ड्स जिसमें ई और आई साथ आएंगे और हमें ए का साउंड देंगे: वेन, रेन, रेन। अब ये दो वर्ड्स देखिए, इन दोनों का प्रोनाउंसिएशन सेम है, हालांकि दोनों के मतलब अलग होंगे। इसलिए मैं आपको कह रहा हूं सारे वर्ड्स का मीनिंग्स लिख कर रखें ताकि आपको आगे पढ़ने में और प्रैक्टिस करने में आसानी हो। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब कुछ ऐसे वर्ड्स जिसमें ई आई जी एच साथ आएंगे और हमें ए का साउंड देंगे: एट, वेट, नेबर। तो अब आई का नौवां साउंड भी एक डिप्थोंग है। इसमें आई ई आर या फिर आई ओ आर जब साथ आएंगे ये हमें ईयर का साउंड देंगे: ई और य, ईयर। तो आइए कुछ प्रैक्टिस वर्ड्स देखते हैं। तो पहले कुछ ऐसे वर्ड्स जिसमें आई ई आर साथ आएंगे और हमें ईयर का साउंड देंगे: टीयर, फियर्स, easier, busier, hotelier, prettier, courier, carrier। और अब कुछ ऐसे वर्ड्स जिसमें आई ओ आर साथ आएंगे और हमें ईयर का साउंड देंगे: जूनियर, सीनियर, इंफीरियर, सुपीरियर, इंटीरियर। तो अब आई का 10वां साउंड जिसमें ओ और आई साथ आएंगे और हमें ओई का साउंड देंगे। आइए कुछ प्रैक्टिस वर्ड्स देखते हैं। तो ये रहे वो प्रैक्टिस वर्ड्स जिसमें ओ और आई साथ आएंगे और हमें ओई का साउंड देंगे: ऑयल, फॉइल, सॉइल, बॉयल, जॉइन, कॉइन, चॉइस, टॉयलेट, इनवॉइस, पैरानॉइड, मॉइस्चराइजर। तो ये थे आई के 10 साउंड्स। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई हो। और एक चीज जो आपसे मैं हर बार रिक्वेस्ट करता हूं, आज भी करूंगा, कि आप अपनी प्रैक्टिस प्लीज मत रोकिए। प्रैक्टिस करते रहे, लोगों से बात करते रहे और अपनी इंग्लिश दिन ब दिन इंप्रूव करते रहे। ओके, मैं आपको मिलूंगा जल्द ही अगले वीडियो में, जिसमें हम बात करेंगे डिफरेंट साउंड्स फ्रॉम अल्फाबेट ओ। हमारा चौथा वावल ओ और उसके अलग अलग साउंड्स की बात करेंगे। ओके, तो आपने ये वाली वीडियो को एंड तक देखा और साथ में प्रैक्टिस करते रहे। गुड जॉब ऑन दैट। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें। अगर कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट में पूछकर बताएं, मैं उसका जवाब जल्द से जल्द दूंगा। और इस वीडियो को उन लोगों तक शेयर करें जो इंग्लिश सीखना चाहते हैं। और आने वाले वीडियो सेशंस बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाले हैं, तो
इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे सेट करके रखें ताकि आपको हर एक अपडेट्स टाइम पे मिलती रहे। मैं आपसे जल्द ही मिलूंगा। तब तक हैव अ ग्रेट लर्निंग एंड टेक केयर।